दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं कि इब्न बतूता कौन था तो आप में से कई लोग ये कह देंगे कि वो मोरक्को का एक यात्री था और 14वीं शताब्दी में हुआ था। ये बिल्कुल सही बात है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि इब्न बतूता का नाम क्या था तो आप में से कई लोग चौंक जाएंगे, क्योंकि उनको लगता है कि इब्न बतूता ही तो नाम है। लेकिन ऐसा नहीं है। इब्न बतूता का नाम था, जी हाँ, बताऊंगा मैं आपको अभी। लेकिन अगला सवाल भी कर लेता हूँ, और अगला सवाल यह है कि इब्न बतूता का पूरा नाम क्या था। लो जी, अभी तो नाम ही पता नहीं है लोगों को, और मैं कह रहा हूँ कि पूरा नाम क्या था। जी हाँ, ये जो मैंने पूरा बोला ना, ये जानबूझकर बोला है, क्योंकि इब्न बतूता का नाम लंबा था। जी हाँ, काफ़ी लंबा था। और ये कैसे पता चला? ये पता चला उनकी ही किताब से, यानी इब्न बतूता की ही किताब से, जिसका नाम है रिहला। रिहला में ख़ुद इब्न बतूता ने लिखा है कि उनका पूरा नाम है शम्सुद्दीन अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह इब्न मोहम्मद इब्न इब्राहीम इब्न मोहम्मद इब्न यूसुफ अल लवाती अल तंजी इब्न बतूता। एक सांस में बोल दिया मैंने ये नाम। लंबा तो है ना? अब बताइए, आपको मालूम था क्या ये नाम? नहीं ना? तो फिर सुनिए उनका पूरा नाम। शम्सुद्दीन अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह इब्न मोहम्मद इब्न इब्राहीम इब्न मोहम्मद इब्न यूसुफ अल लवाती अल तंजी इब्न बतूता। लेकिन मशहूर हैं ये इब्न बतूता के नाम से। और इब्न का मतलब होता है सन ऑफ, और बतूता का मतलब क्या होता है? बतूता का मतलब होता है बतख का बच्चा। जी हाँ, शाब्दिक अर्थ तो यही है। अब आप कहेंगे ये कैसा नाम है? तो भाई ये एक अलग टॉपिक है जिस पर बात की जा सकती है, और मैं काफ़ी कुछ बता सकता हूँ। लेकिन फ़िलहाल तो ये जान लीजिए कि इब्न बतूता के ही नाम से प्रसिद्ध हैं ये साहब, नाम चाहे कितना भी लंबा हो इनका। और इब्न बतूता में इब्न का मतलब सन ऑफ और बतूता का मतलब बतख का बच्चा। तो ये नई जानकारी आपको कैसी लगी, ज़रा कमेंट बॉक्स में लिखकर बता तो दीजिए। और आप इस चैनल पर और क्या क्या चाहते हैं, किस तरह के वीडियोस चाहते हैं, ये मुझे बताइए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन ले लीजिए, ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस फ़ौरन मिल जाया करें। मैं मोइन शम्सी हूँ और ये चैनल है माई हिंदी माई उर्दू। सलाम हिंदुस्तान।